नमस्कार दर्शक बंधु जय जगन्नाथ। आज कार्यक्रम में दर्शक बंधु आम आलोचना करवा बेले बेले आम घर काम आरंभ कर किंतु घर प्रायतः अनेक समय अधारे पड़ी रही है। यार कारण कौन आज कार्यक्रम में संपूर्ण रूपे आम आलोचना करवा। दर्शक बंधु भिडियोटी जदि भल लगे लाइक टे करेंगे, अन्य मान नॉलेज शेयर करेंगे। आपड़ एपर्यंत जदि चैनल टी सब्सक्राइब करना आज ही चैनल टी सब्सक्राइब करूँ यही ज्योतिष भित्तिक वीडियो प्रत्येक दिन देखापी। दर्शक बंधु अनेक समय आपण मैंने घर आरंभ कर किंतु आपण पाखरे पैसा थाई मध्य घर कार्य बेले बेले संपूर्ण करि पारंती नाही किंबा घर कार्य जेबे ठारू आरंभ हेलानी प्रायतः अनेक समस्या गुड़िक आपण भोग करुचंती। आज लेबर आसुचंती, काली मिस्त्री आसुनांती, एमिति प्रायतः अनेक समय प्रायतः नेगेटिविटीर किसी सूचना मिलता है। जो समय जो कार्यटीए हवा कथा से समय से कार्य गुड़िक हो पारे नहीं, जहाँफल से काम अजथार विलंब होता है। यार कारण कौन रही जन्मजातक अनुसार आम विचार करवा एवं गोचरीय स्थिति को नहीं किसी तथ्य मुझे प्रदान करी जहाद्वारा आपण मैंने जानीपारे जे एपरी स्थिति जदि आपणकर जन्म जातक रही राशि चक्र रही निश्चित प्रकार किसी ना किसी बाधा प्रतिबंधकर सम्मुखीन आपण हेबे। दर्शक बंधु विलंबर कारक ग्रह होउचंती शनि एवं शनि संपूर्ण रूपे गृह को संपूर्ण करिबारे किसी ना किसी भूमिका निर्वाह करिथांती। मंगल होउचंती भूमिपुत्र, तेणु जमी होउची मंगलंकर, किंतु आपण जो कंस्ट्रक्शन कार्य गुड़िक करुचंती ताहा उभय शनि मंगल सहित किसी ना किसी जड़ित रही। तेणु दर्शक बंधु जदि आपणकर जन्म जातक शनि खराब रही है अनेक समय गृह कार्य समस्या गुड़िक आसबार संभावना रही है। धरतु आपणकर जन्म जातकर चतुर्थ भाव जो भावर आम गृह सुख विचार करिथाउ। जदि चतुर्थ भावर ग्रह जन्म जातक षष्ठ अष्टम किंबा द्वादश भाव अवस्थान करिथांती किंबा चतुर्थ भाव को जदि शनि मंगल किंबा राहु इत्यादि पाप ग्रहंकर प्रभाव एक रु अधिक रही है ताहले गृह कार्य अनेक समय समस्या गुड़िक आसी थाए। से व्यक्ति जेबे ठारू घर कार्य गुड़िक आरंभ करिथाए। यह छड़ा आउ किछि जोग रही। धरंतु से व्यक्तिर राशि रे प्रायतः द्वितीय शनि भोग होउची, सप्तम शनि भोग होउची किंबा दशम शनि भोग होउची, अर्थात राशिर द्वितीय रे शनि चलन करुचंती किंबा राशिर सप्तम रे शनि चलन करुचंती। द्वितीय रे शनि चलिले शनि 7.5 तार भोग होउची एवं सप्तम रे चलिले शनि 7 तार भोग होउची एवं दशम रे जदि शनि चलन करुचंती ताहले गृह कार्य अनेक समस्या आसीबार संभावना प्रायतः से समय रे रही थाए। किंबा आपणकर लग्न देखंतु, लग्नर जदि द्वितीय रे शनि गोचर करुचंती किंबा लग्नर सप्तम स्थान रे शनि गोचर करुचंती किंबा लग्नर दशम स्थान रे शनि गोचर करुचंती ताहले मध्य गृह कार्य अनेक समय विलंबता देखा जाए। तेणु दर्शक बंधु जदि आपण ये सबू परिस्थिति दे गति करुचंती किंबा यही समय आपणकर कौनसी शनिकर खराब दशा भोग होउथाए किंबा शनिकर खराब अंतदशा भोग होउथाए ताहले मध्य गृह कार्य अनेक समस्या गुड़िक आसी थाए एवं कार्य अनेक समय संपूर्ण हो पारे नहीं, विलंबता प्रायतः अनेक समय देखा जाए। दर्शक बंधु यह छड़ा आउ किछि सूत्र रही। जेतबले आपण गृह कार्य आरंभ करिवे निश्चित प्रके आपणक राशि को गुरु सुधी एवं रवि सुधी रहिबा नित्यांत पक्षे बहुत भल। यदि गुरु सुधी एवं रवि सुधी रही थाए ताले शुभ कार्य बाधा प्रतिबंधक कमी आसी थाए। किंतु जातक जदि समस्या गुड़िक अधिक रही, जातकर चतुर्थ भाव खराब अच्छी, चतुर्थ भाव को शनि राहु मंगलकर प्रभाव रही, चतुर्थ भावर अधिपति जदि अशुभ स्थान रे अवस्थान करिसंती ताहले आपणकर जातक अनुसार जेतबले शुभ दशा सहित
शुभ अंतदशा भोग हम एवं से समय जदि आपणकर गुरु सुधी किंबा रवि सुधी रही ताहले घर कार्य कले से घर कार्य समस्या कमी रहिबो। किंतु आपणकर जातकरे दशा खराब भोग होउची अंतदशा खराब भोग होउची किंतु आपण गुरु सुधी रही किंबा रवि सुधी रही घर कार्य आरंभ कर देइचंती समस्या निश्चित पक्षे आपण भोगभाग करिवे। ताहले प्रतिकार स्वरूप कौन करिवे जो ग्रहर दशा अंतदशा भोग होउथिबो एवं से ग्रह जदि जन्मजातकर अशुभ ग्रह होइथिबो किंबा अशुभ भाव सहित संबंधित होई आपण को समस्या गुड़िक दौथिबो से ग्रहर प्रतिकार गुड़िक आपण करि परिबे। से ग्रहर शांति पूजा करि परिबे, से ग्रहर मंत्र इत्यादि जप करि परिबे, से ग्रहर वस्तु को आपण डोनेट इत्यादि मध्य करि परिबे। एवं जदि आपणकर चतुर्थ भावपति शनि राहु मंगल केतु इत्यादि पाप ग्रहंकर प्रभाव रही थाए ताले घर कार्य आरंभ करने पूर्वर से सबु ग्रहंकर शांति पूजा कला परे घर कार्य जदि आपण आरंभ करेंगे निश्चित पक्षे आपण को गृहर सुख किछि ना किछि प्राप्ति हब। किंतु ए पाप ग्रह माने अनेक समय रे प्रायतः जीवन रे गृह सुख आपण को पूर्ण रूपे दियंती नाही। दर्शक बंधु आपण जेतेबेले घर आरंभ करूचंती विशेष करी वैशाख मास फाल्गुन मास एवं मार्गशीर मास ये तीन गोटी मास होची श्रेष्ठ मास। ये मासरे घर कार्य कले सुख समृद्धि बढ़ी थाए। दर्शक बंधु ए तो थिला एक छोटिया कार्यक्रमटीए आशा करे आपन को भल लागिथिबो। कार्यक्रम संपर्क में मतामत देबे। आज तो समय हो गलानी आज एतिकी। नमस्कार, जय जगन्नाथ।